आज सही गांव में तेज़ बारिश हुई है 10-15 दिन बाद। देखे कितनी तेज़ हो रही है, बहुत ही सुरीला माहौल हो रहा है और बहुत ही ठंडी हवा चल रही है। देख लो कितनी ज़ोर से बारिश हो रही है, देखोगे तो मज़ा आएगा। एकदम मस्त माहौल हो रहा है। थोड़ा थोड़ा पानी हो गया है और देखो बरखा में, इस बारिश में वगैरह कैसे स्कूल गया ठंड की वजह से पूरी एक जगह हो गया। अब थोड़ी कम हो गया बारिश और हवा तो वही चल रही है, बढ़िया ठंडी, एकदम मस्त माहौल हो रहा है। एक एक खेतों की लोकेशन कितनी अच्छी है, एकदम आनंद हो रहा है।